भरम हटाइए, ऑर्थोपेडिक मिसअंडरस्टैंडिंग और गलतफहमियों से दूरी पाइए। एक बहुत कॉमन मिसअंडरस्टैंडिंग है कि व्हेन यू क्रैक योर बोन्स एक आवाज़ आती है। ये आवाज़ आना सही नहीं होता है, ये हड्डी क्रैक करने से गठिया हो जाता है। ये जो आवाज़ आती है ये आपके जॉइंट में साइनोवियल फ्लूइड में बबल्स होते हैं, उनके क्रैकिंग के कारण आती है। ये नेगेटिव प्रेशर जो होता है जॉइंट में उसके रिलीज़ करने से आती है और ये बिल्कुल नॉर्मल है और इससे बिल्कुल भी कोई गठिया नहीं होता है। एक डॉक्टर थे जिनका नाम था डोनाल्ड अंगर। उन्होंने अपने लेफ्ट हैंड के जितने भी नकल्स थे सबको क्रैक किया फॉर 60 इयर्स और राइट हैंड के नकल्स को बिल्कुल भी क्रैक नहीं किया और 60 साल बाद भी उनके दोनों जॉइंट्स में कोई डिफरेंस नहीं था या लेफ्ट हैंड में कोई अर्थराइटिस नहीं बनी थी। तो ये गलतफहमी जो है कि जॉइंट क्रैक करने से, नकल क्रैक करने से अर्थराइटिस हो जाएगा, ये बिल्कुल गलत है। थैंक यू।